खराटे वाले आदमी को बहुत मुंडा सांगो यार भाई उन्होंने मेरा पड़ता वो कित पड़ा है कितना पड़ा है पर दूसरे आदमी की जिंदगी आराम करते रहते हैं। मम्मन ने सही मिसाल कर दे यमुना नदी पर चलना आ रहा है सब फील ला रहा है आठ तो कम गणा नहीं तो कितना फटोगा देवा। अरे हेलो भाई राम राम भाई सारे ने क्या हाल चाल उम्मीद होगी सारे बढ़िया होंगे हम भी बढ़िया हाँ भाई। और धुंध पड़ना आ रही है भाई कड़ी कड़ी आदत है और तरह की फालतू है टेम्परेचर भी करना है डाउन ज़्यादा भी चौखा है माँ से 16 रहे वह इसी तो छुट्टी है 4-5 दिन की 3-4 दिन बाद से भाई अपने मम्मा के भी जाएगा क्योंकि जो हमारी मिसेज है मिसेज गीता कौशिक इसके बुआ के लड़के की शादी है तो इसकी बुआ होगी भाई क्या करना होगी बात नोतना होगी भाई इसकी बुआ तो 3-4 दिन बाद से जाओगी आप एक दिन के नाम की मतलब सुबह चली जाएगी शाम को वापस आ जाएगी आज ही ये हाँ भगवान में रोट रहती भाई तो परेशान में समझ बात नहीं तो भैया जाओगी 3-4 दिन बाद अपने घर आज जाओगी सुबह चली जाएगी शाम में फिर मेरी गले उल्टी आ जाएगी ऐसा है मतलब ना आना ये तो कोई बात नहीं है ना मेरी गले उल्टा आना पहले बता रही हूँ बकवास कर आगे समझ में। और भाई इसकी बुआ के छोरे का ब्याह है छोरे का है ना दिल्ली में है भाई जाना है दिल्ली में है किस है मतलब ब्याह में नहीं ये तो अपने घर आ जाओ क्योंकि बात में उतना आओगे ब्याह तो और 10-12 दिन पीछे है ब्याह उस साइड जाना नहीं भाई क्योंकि कोई कल काम है नहीं था मोटर वोटर भी लाग रही है साइड से सारी लड़की ऊपर पड़ी और धुंध पड़ना रही है वो कसूती आज लगड़ती आना नज़ारा दिखा दूँगा ये तो मैं बाहर लिख दूँगी भाई सीधा बाथरूम करने लगा नहाने जाओ जब भी लिख दूँगा क्योंकि चाय बन रही है चाय पीने लग रहा हूँ। और भाई ज़्यादा लगा था तो भाई सोड़ में कंबल गिरे आज मन ने भी ये मतलब लौट रहा था सोड़ में तो ले कंबल देखो रात लात मार के सोड़ तार दे है यार वो कच्ची मतलब ऐसा कर दे हम दूसरे आदमी नहीं मारते जटाया इसके कंबल में बढ़िया करता जब इसने या तब इसी सोच मर रही है थप्पड़ मारा मैंने थप्पड़ मारा था अरे हाँ रात ने भाई से बूढ़े कराटे मारना है सोती की दिया कान पे मतलब घना तेज तना मारा तो नींद खराब हो दूसरे आदमी की भी बताइए। अच्छा भाई एक बात बताओ अगर मान लो बराबर में आदमी सोन लग रहा है कोई दूसरा मैं पर लौट रहा हूँ पार्थ बीच में लौट रहा है बेचारे कान का मुंह लगा ना करोट लेकर खर मेरी आँख खुल गई मैंने मैं के बोल रहे के बड़ी गहरे भीतर देखा तो अब बाजन लाग रही है नाका थे पर मैंने मतलब घना तेज तना मारा थप्पड़ मारा जब याद था मतलब थप्पड़ मारा था रात ने भाई खराटे लेने वाले आदमी के लेना दुखी हो जाए आदमी के चीज अरे तो तुम तो सोए जाओ अपना आराम से तुमने नूरा बेरा तब मर रहे हो जिंदा हो खराटे वाले आदमी को बहुत मुंडा सांगो यार भाई उन्होंने मेरा पड़ता वो कित पड़ा है कितना पड़ा है पर दूसरे आदमी की जिंदगी आराम करते रहते हैं। एक बोर में एक ब्याह में जा रहा था बूढ़े फंस गए 2-3 जने इधर बच्चों कर देते मैं बीच में लौट रहा हम एक परे लौट रहा एक भाई मेरे दो लौट रहा था वो तना मारा था एक थोड़ा परली गुण में लौट रहा एक परे ना भाई सारे बाजा में गरड़ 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 पूरा कमरा भर्र भर्र हो रहा मान ले मतलब कई 1-2 जना और होना नहीं वो लागे चाकी चुकी चल रही है भाई तो बस चाय पी लूँगा एक बार चाय पी कर भाई ड्यूटी तैयार होंगे परली साइड जाना नहीं क्योंकि कल काम भी कोई नहीं हुआ था मैं अपने छुट्टी पर जा रहे थे और मोटर वोटर भी सेट है भाई ऊपर की तरह ही चल रही है आज तक फिर आज भी ऊपर लाग जाएंगे बाकी सारा काम हो लिया रैंप वगैरह सारा मतलब जो गोल करना था ना कच्चा प्रेस करना था वो सारा हो चुका है ऊपर आज या तो वो पर्दा बना हुआ जो साइड वाली दीवार है उसने खड़ी कर देगा या फिर भाई अपना जो की कहा उसने जो पर्दे खड़े कर रखे साइड वाली दीवार जो पीछे मकान है वह दीवार और साइड में मकान वाला दीवार उन पर प्लस्तर करना चालू कर देगा। भाई ये भी आगे उठ गया है चिड़िया हेलो नमस्ते कर बेटे सबको भाई इवन ऐसे सुबह उठते मेरे तिबे रखे बोला है पापा आपकी 14 तारीख की छुट्टी है मैं कहा हाँ छुट्टी है बेटा इसका क्या हो रहा है क्या करना है बता 14 तारीख को बता ये पूछ रहा था भाई संडे की छुट्टी है पापा आपकी मैं क्या करना है संडे को बता क्या करना बता ये कहता भाई मैं चिड़ियाघर ले चलिए बेटा संडे को ना गाजर पार्क बनाएंगे ठीक है तेरे लिए बहुत बढ़िया अच्छा वाला है एक दिन तुझे वाटर पार्क ले चलेंगे फिर तो एक दिन चिड़ियाघर घुमा के लाऊंगा वाटर पार्क ठीक है रोहतक में है वाटर पार्क तो देखते हैं किसी लेके चलेंगे तेरे को ठीक है हाँ ठीक है ना हाँ सुनीला पानी होता है पहले नमस्ते करी तूने सबको नमस्ते करी हाथ जोड़ के करते बेटे करो हाँ
नहीं डूबने देंगे, नहीं डूबने। तेरे पापा को तैरना आता बेटा। और धुंध देखो कितनी कड़ी पड़ना आ रही है। ओहो शामी मकान है ना, दिखता नहीं है कितनी लेट लेट दिखने आ रही है बस। हाँ छोटे बच्चों का भी तो, बड़े बच्चों का भी तो, सबका होता है। ठीक है ये मत यार ड्यूटी पे है ना। तू भाई देखा था ना को गुदड़ा गल रखा डया उड़े थे कल। तेरे तो गई थी मैंने पलूरे बेचारे उड़े जड़ाए मर। और अपने ने कितना दिमाग खराब, कुत्तों ने सब बुरा हाल कर तो कोसा पर्दा वर्दा पड़ा होता पाटे और वो दे दे, वो बिछा दूंगा। कोसा कपड़ा देख ले, मेरी को जैकेट जुकट पड़ी हो पुरानी, दूसरी को बड्डी उसी पाटे न हो रही हो जो। या फिर आ जाना काट लिया कोई ना को। ठीक है इन मत देख ले चाहे आज काट ले भाई, कल बिछा दूंगा बेचारे फिर छोटे छोटे कितनी जड़ाई मरे जाऊड़े। अब धुंध भी बगन हो रही है आज भीतर गलिया में जैसा नहीं, पर बाहर के तो घनी है। अब मैं ट्रेन भी आज आधा घंटा तकरीबन लेट हो रही है। तो इतना मिस्त्री दूर हो गया हूँ, एक तैयार तो हो लिया, दवाई लिया, घर से लिगड़ रहा हूँ ड्यूटी के नाम का। आ लिया होंगे मिस्त्री भी मेरी हालत है। देखा कि कार्रवाई करेगा आज बुझ जाए। राम राम भाई। ठीक है साहब। आज एक लाया रहा है शिवचने एक लाया रहा मखा आज। इनकी बार तो पुत्र भरा है कम घना दौड़ा लग गए है ना। पुत्र भरा है कम घना दौड़ा लग गई कि यो बढ़िया। चलो यो बढ़िया है। दिन तराई मार दे उधर लकड़ जा है सफेदी। ये परसों बड़े आया ना उधर में ऊपर तराई करी होगी आपने उधर ठीक हो ना कच्ची मड़ी भी ये फिर आ रही है। अच्छा है उरली बीच पे जो उरली पे है वह होगी शामी वाली या जो बीच है इसमें उरली पे है और कोई सी बना दिखती कदाड़स घाम लग गया है तका जो सुक्का जहाँ दानती होगी इस पर कोई ना बड़ी ही भी इस पे है। यहीं क्या काट रखी नाड़े जड़ा की सेटरिंग थी कि हैं। अच्छा पूरे नून बीच में निकल रही। ये तो कमरा ही बन गया पूरा। हाँ 9x9 का हो गया होगा मेरे ख्याल में। आया नहीं संतरा में। हाँ एक खाटर 2 कुर्सी गल झाड़ है। टंकी ने किधर हुआ होगा मोमटी पे है कि उस पे बाथरूम पे। मोमटी पे जाएगा ना उत्साह है। और कोई सी बीट मत कोई ना और कोई सी बीट मत कोई ना या तो कौन लगड़ रही है लेंटर वाली साड़ी पिलर वाली मेरे साथ ध्यान लो कौन है वो देखूं जा गई है देखूं जा गया। हाँ से क्या कारण है यो इसका भैया भी 4 इंची से उसके चक्कर में हो गया 4 इंची 9 इंची के चक्कर में। हाँ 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 न्यू ऊपर लाली पड़ा पड़ा फिर है। यो क्यों लाग रहा है शमट सुकन लाग रही है क्यों लाग रहा है समझ में ना आता है। ये दौड़ा दौड़ा ये लिखना है आड़ करेगा स्लैब भी अलमारी स्लैब आड़ काट देगा ना स्लैब छोटी ही टीवी दंडती वो तेरी तेरी तेरी
यार गाड़ी मारी भाई, पौना घंटा लेट हो गई तकरीबन। अरे कोई ना आओ, मुड़ मुड़ के मत देखे। अच्छा व्हीकल देखा जागे कहते के मानता हूँ पाछे थे इंजेक्ट हम पाछे ना दिखता मुन्ने भी मुंह मोड़ के देखना पड़े। ओह फिर कल नहर का पानी दिया था है कड़ा कै बजे सारा इतने है 5 बजे सामने सलाह था, रात में 10:15 बजे आया। फिर मर गया हमारे बाजी लग गया हो गई। और नहर का था पानी भी कति कसुता लीला छीड़ा यहाँ। अरे मैं कल है ना बाथरूम में आया लेकिन के रात ने ड्यूटी बताया बात है के बात है भाई। हमारा गाँव आ रहा है नगर निगम में। नगर निगम में आए पाचे क्या हो रहा है कि ये पंचायत की सारी ज़मीन जो है वो नगर निगम में चली गई है। जिस तरह गौशाला होगी, गौशाला जो गांव की ज़मीन थी वो सारी नगर निगम में जा रही है। सरपंची ख़त्म हो रही है हमारे गांव में है। तो ये मरजोड़ है ना, जो तालाब जिसमें पानी पाने लगा कर हमेशा है, उसकी खुदाई चल रही है। भाई राम राम। अरे मेरा नहीं समझ नहीं आ रहा के बनाऊंगा इसने। वो पोचन हो रहे हैं, दिखाऊंगा कितना डूंगा खोद दिया। मेरे ख्याल खाई खुई आ ना उस टाइप का हिसाब किताब कर रखा है। ये मेरे ख्याल से कहना नहीं होगा, देखो 15 फुट तक खोद दिया होगा। यो होगा ना इतना आड़े थे यो भी खोद रखा है। पर दिखता भी तो कोई ना, कति धुंधला कति सब गम धुंधला हो रहा है। परले में भीतर बढ़ जाओ फिर कति उस वक्त चला है, बीच वाले रैक पे गए घूमता चला है। गाड़ी बतेरी दूर है। अरे कोना लगड़ा बड़े भाई तेरी गाड़ी ला जोड़ा मैंने दे दे तो क्यों रहा होता है हैं? ए भाई यो ना जब नगर निगम में आया ना तो इसके 2 रास्ते बना दिए थे जोड़े, और वो बंद कर दिया गया ना। हाँ इसके 2 बना दिए भाई, बीच में रास्ता कर दिया। आ जाएंगे आने का, आजा राजा का मैं तल्ला जोड़ा में ले लूँगा। एक साइड तो परे न रह गया वो गाँव वाली साइड भाई, यह साइड तो गाँव वाली है। और ये रास्ता बना दिया बीच में। और ये देखो खुदाई कितनी ज़्यादा हो रही है। मतलब मन सही मिसाल लग रहा है यमुना नदी पर चलना ला रहा है, ऐसा फील होना ला रहा है। आठ तो कम गणा नहीं तो कितना फटोगा देवा। अरे बदला रही है जैसी भी दिखती हो ना, धुंध घनी पड़ना लग रही है। 20 फुट होगा ना, 20 फुट होगा। 20 तो फालतू है। कत्ती खाई बना दी कत्ती बेरा नहीं क्या करेंगे। मैं गवर्नमेंट या लाइट जैसी भी एक और धुंध में दिखती को नहीं दिख जाएगी। और यो सारा खोद के जितना ही मलबा लगने लग रहा है ना, सारा हमारे गांव के ग्राउंड में भरने लग रहे हैं। ग्राउंड इतना ऊंचा बना देंगे दीवार क्या लाग रही भाजी ऊपर ही ट्रक ला रहा है। तो भर के सारा शामी ग्राउंड में गिरना है जो हमारा क्रिकेट ग्राउंड हुआ है गाँव वाला। और बीच में चल रहे हम जो कर वो बड़े शहर पर नहीं हुआ कर। ये देखो वाई फीलिंग आने लग रही है भाई। परे नदी चल रही है, परे नदी चल रही है, बीच में हम झूले पर चल रहे हैं, लक्ष्मण झूले पे। ये यार पड़ नहीं आ रहा, लकड़ी के पड़ो यार लड़ जा करो जो हलते चल जा रहे हैं। अरे कौन से पड़ो यार वो उसे वो या कर रहे हैं जो हल्ला कर रहे हैं। क्या हाथ करे यार उन्हें क्या आ रहा है, स्ट्रेचेबल पड़ो यार जो उछाला कर भगते राम झूला जी। और आड़े का तो बगन कर रखा भाई, इतना डूंगा बना दिया आड़े का तो और भी डूंगा है भाई। शामी देखो अंदाजा हो जाएगा। ये तो मतलब टेढ़े बल में दिखने लग रहा है जो खुदाई कर रखे है ना सीधे बल में। और मेरे ख्याल इब और खोदने लग रहे हैं। इब कौन सा डट लिए ये दिन में दिखाऊंगा, एतवार ना होऊंगा किसी दिन पूरी वीडियो इसकी बनाऊंगा। इस साइड इतना ना कर रखा, परली साइड बहुत ज़्यादा कर दिया। इस साइड इतना है देखो, मतलब इतनी ऊंचाई है। और परली साइड में है कौन है। अरे बतेरा रहा चाल जो हमारे गांव का जिस तरह गौशाला थी की वीडियो मैंने एक बना रखी है। जो नगर निगम में जगह अपने एंड ओवर लेकर अरे सब बना दिया खागड़ा का सांडा का, या सांडा वाली गौशाला बना दी। मतलब सांडा आश्रम कह लो भाई इसने ये बना रखे हाड़ है। हम जोड़ के बीच में गिलगड़ गाए गौशाला। तो पहले जो रास्ता पड़ा है ना उसके बीच में गिलगड़ गाए हैं।
रिम जाके लगड़ेंगे सीधे नहर के पुल दो रहे थोड़ा सा पहले, क्योंकि काम बहुत घना खींच रखा है। इतनी माटी इकट्ठी कर रखी है, देखियो कितनी माटी पड़ी है। हिंगान देखो याडे का पड़ी। अरे बता दो जेसीबी ला, एक जेसीबी आती है और एक शायद या लाग रही है भाई, दिखती हो तो थोड़ी बहुत है। और एक और पर भी चल रहा है, क्या चल रहा है, और भी आवाज आने लाग रही है। या लाग रही है जेसीबी, एक पर लियोड़ा लाग रही है भाई, ट्रक चल रहा था उड़ेगा। बेरानी भाई के बना के छोड़ देंगे इसने, या तो हो सके भाई इसमें मछली पालन का कुछ करते हूँ, मेरा चढ़े जगह आइडिया है। बल्कि बीच में हमारे गांव के जोड़े में ले आकर ने बत्तख भी छोड़ दी थी, जो पानी खाली कर दिया, कति खाई बना रखी है। ये आड़ा अपना जो लाग रहे हैं लेबर आड़ेगी अपना कर रहे हैं भाई, नीचा गुजारा हाड़े अपने पल्ले बचा कर सोन लाग रहे हैं, गैस सिलेंडर कर रहे हैं पर इन्हें अपना। अरे रुक जा रहे, ये लग रहा है भाई उरली साइड में रोड पे बीच में लग रहा है, गौशाला के आगे तना आए तो मेन रोड पर से जाओगे बड़े थे। जो गौशाला गेट बन रहा, जो सांड आश्रम का मेन गेट जो बना रखा है, अरे दे एंट्री इसकी। कड़ाली गाड़ी है ले भाई, पकड़ लिया हम गाड़ी जाकर स्टेशन पे। बेटा ढंग से साफ कर दे, अरे धुंध आ रही है, भीतर आई थी धुंध की सीधी, देखिए क्या हाल हो रहा है यार। Many hours later. रोटी खा लिया भाई, और इन्हें ड्राई पराठे बना दिए थे, रात ने आलू उबाल रही थी तो ड्राई पराठे बनवा लिए थे इस तरह। और भाई पानी गर्म ला रखा है, जब तक मैंने एक छोटा काम है पापा का, पापा की दवाई है वहाँ पीसनी है मिक्सी में। और मैं तो सोचा कि तो जोत दरी है ये लग गई भी इसी थैली देख, या थैली सी लागे जो करती बनी बनाई जोत दरी है। ले पकड़े ये थैली बगाई जो ने हाँ छाग फेंकी एक बार, ले मिक्सी दे दे, ले पीस दूँ। ये पापा की दवाई है भाई, पापा के ना डेंगू हो गया था, उसके बाद ना थोड़ी पापा ने डेंगू ठीक होने पास है ना पापा को थोड़ी भाई पाए हम दिक्कत हो गई घुटना में। यह दवाई की है अभी रानी, यह दवाई है भाई। एक दो चीज़ हो रही है यार पापा ना, एक तेल है, ये तेल दे रहा है, ये तेल भी कई चीज़ा का यो डब्बे में दे रहा है ना, तेल का है पता नहीं सत का पूरा सत कुछ करके कई चीज़ा का यो गोड्या में रगड़ा है। अरे दही ले लेनी पड़े हैं, बाकी नहीं पापा आराम है। दूसरी बार लेकर आए हैं, या 50 ग्राम आई, किसी ने बताई कि 50 ग्राम है, बताओ दे पापा ने 50 ग्राम आई, ये 150 रुपये की, तो 3000 रुपये किलो हो गया। क्या चीज़ है भाई की है बिरयानी। तो मैं इसने पीस दूँ एक बार, अल्लाह मिक्सी और दे दे एक बार, अब तू पीस देगी इतना वो होगा गर्म पानी होगा इतने पीस दे है, इस माड़े लगा पीस दिए। क्या खा तू सब्जी रोटी खा ली, रोटी ना खाती है। अरे वो भाई इतना कड़ा ड्राम में बात है, मेरे पापा के गोड्या में लौट रहा था, मेरे पापा ने सोचा लो सो गया यो भाई साहब, मेरे पापा ने आराम से लौटाया, थेपड़ा लाग रही ने, अब भी तो सोचो कि सो गया और जगन ला रहा गरीब, और जगन ला रहा बुढ़ी शक्ल के तू भी जब देखो मुंडा ड्रामा कर रहा था कि तू देखिए चटन आ रही चम्मच ने, ले ठा ले मिक्सी ठा ले एक बार, और छोटा छोटा जार लिया लिया कसण ये वो जगह ना पानी गर्म होने लग रहा है, उस समय धो लिए ना, सीढ़े पानी मत धोइए भाई, सीढ़े मत धोइए, कसण जगन ला रहा है वो ड्रामे कर रहा है, ठंडे पानी मत धोइए, जल्दी आ जा बर्फ पड़ने लग रही है, भीतर सीढ़ी आवाज है कितनी। ले उठा ले जग तक आज दे, ला पकड़ा किच मिक्सी पकड़ा, जग पकड़ा, ला उसका पीसता मैं दूंगा, लग जग दे दे। ले भाई इतना यहाँ बर्तन वर्तन धोगी ना, इन्हें पापा का पानी गर्म करके देखा होगी, मैं इतना ही न पीसती मैंने समझ में यार, या सारी एक बार में गेरूँ, सारी घेर दूँ ना, अब थोड़ी थोड़ी करके घेरूँ, थोड़ी थोड़ी करके घेर लूँ भला, इतनी घेर का ना। ले मिक्सी और दे देख भाई, यार ती तार आ जाएगा नीचे दी इसका,
लठा लाल पकड़ा देने यार करते तार लगा दो चार्जर काट दूंगा पट लिया कि ये सब धर लूंगा पट लिया था यार धर दे इस पे गद्दे पे तार बथेरा लंबा है यो पहुंच जाएगा ऊपर थी आ गया ना भैंस आ गया अरे जाम हो रही क्या जाम हो रही क्या अरे उन्होंने कहता मैं ये बटन दबता है नहीं गायो पहला यार पहला बटन दबा कड़ा है देखिए अच्छा कुछ करवा के लाए थे जब मकान बनते पहला मुझे काट दिया आपने एकदम पर खड़का तो कढ़ाई कर रहा है क्या हुआ छुट्टी में अच्छी आई थी ये दवाई क्या दवा ये और तो शायद ना बस नहीं तो सही होएगा लिखा है लगाइए पापा दिखाया जाएगा पानी गर्म कर दिया पापा का नहीं बना पानी गर्म कर लिया जब तक मैंने झाड़ दी उसमें पीस दिया भाई और डिब्बा उठाया कि ये भीतर ये तो लकड़ी क्या करे पाछे में पाप दे मकान में पानी गर्म कर देना है तो दवाई दिखाएगा पापा तो पापा देखियो ठीक पेश की के इसे मैं छन्नी में छान के हाँ और ये दोबारा पीसेगा दोबारा पीस नहीं छाला तो जा मैं दरवाजा डाल छान डालना है यार बहुत तेज कौन सी ले ले छालनी जो तू आया ले ले इन्हें चपला ना हटा देते खसड़िया की किसी की भी दरवाजा बंद करा रे डालना है भीतर हाँ तो कोई बात पानी राड़ ने बंद करा वो थाली ठाला एक बार चपली ठाला आधे में पा धो लूँगा देख देख कर चमत खड़ा हुआ है ये लिया भाई पापा दही गेला यो और शायद चूना भी ले मैं इसकी गेला मेरे ख्याल से पूछूँ पापा तो मैं भी लेकर आऊँगा फिर या मैं भी करूँगा हाँ थोड़े बहुत दिन खा के देखा कि हमारा आराम लगेगा तिस्ते और मैं ना 5 एकड़ की सोच रहा था ये कि पानी ख़त्म कर दिया इसलिए तत्ता पानी सारा ख़त्म कर दिया मरा नहीं भी मैं नवा नवा सब बस खेती इस समय पानी पाने पड़ेंगे मैं बाल्टी में पानी लूँगा भाई हाँ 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 थोड़ा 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 सही है भाई मतलब मन लग गया भाई कि जो कर एकदम जरा पैडी और नहीं हो जा रहा है उस तरह का हो रहा है जो कर पाया लाग सी हो जा रहा है थोड़े मतलब खेल की जो कर इस तरह घड़ी देर दस्ताने से नहीं पहले मतलब कोई प्लास्टिक वगैरह की चीज़ हो रहा है पानी में पहले लाग सी हो जा रहा है थोड़ा ऐसा लगा तो कर चिपचिपे हो जा रहा है दर्द हो जाता है उसमें वो हो रहा है थोड़ा थोड़ा जरा बगल सब नहीं लगता मतलब लग गया कई दिन हो जूते पहनते जूते दबाने पड़े कल जूते दूसरे पहन जाऊँगा दुए और अपने उसकी वजह से लगा थोड़ा जूते की वजह से और कोई दिक्कत कौन लगती है तो रात के भाई टाइम भी गाना हो गया टाइम भी में 11 बजे हो रहे 11:15 हो गया भाई पापा की दवाई पीसी भाई रोटी खाई दवाई पीसी फिर भाई पापा ने नीचे दवाई देकर आया पानी देकर आया ये थोड़े 5-6 किलो पानी शीला हो रहा है मतलब शीला तो नहीं नवाया है ठीक ठाक अच्छा तेज होना चाहिए था हाँ बज गए 10:45 हो रहे हैं तो थोड़ा थोड़ा भाई मनुआ थोड़ी सेक लग जाएगी 5 हो जाएंगे अपने सब दिन का जो जूते जाते पैरे उड़ के खाने भी लकड़ी जाएगा जहर सा तो कल सुबह मिलेंगे भाई आपसे और अपना मकान का ऊपर का काम चालू हो गया है कल दिखाते हैं आपको और आज उनने है ना मेरे ख्याल में सही मतलब बिजली वाले ने भी प्लम्बिंग का भी और बिजली का भी ऊपर का सारा काम खींच दिया आज जो भी नीचे जीरी जा रही जो ऊपर का लोग सारा निपटा दिया आज तो कल सुबह मिलेंगे भाई आपसे कल दिखा के लाऊंगा तड़के तो कल सुबह मिलते हैं आपसे तब तक के लिए जय इंदिरा राम सारा गुड नाइट।